हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। आपने बहुत बार रूबिक्स क्यूब पर इंडियन फ्लैग बनते हुए देखा होगा, शॉर्ट्स में, रील्स में। तो आज आपको सिखाने जाएंगे रूबिक्स क्यूब पर इंडियन फ्लैग कैसे बनाते हैं। और हाँ, एक और बात, अगर आपको 3x3 रूबिक्स क्यूब बनाना नहीं आता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने फ्रंट में ब्लू कलर और वाइट को टॉप पर रखना है। अब आपको एक छोटी सी एल्गोरिथम लगानी है। मैं आपको एल्गोरिथम लगा के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले यू को लेफ़्ट, डी को 2 बार राइट, आर को नीचे, ई को लेफ़्ट, आर को ऊपर, ई को राइट, एल को नीचे, ई को राइट, एल को ऊपर, ई को लेफ़्ट। और ये लीजिए, आपका ब्यूटीफुल इंडियन फ्लैग बन चुका है। आप चाहो तो इस एल्गोरिथम का स्क्रीनशॉट ले सकते हो और सब्सक्राइब करके जाना प्लीज़। बाय।